ब्लॉग बना रहे अस्सलाम वालेकुम। ब्लॉग शुरू किया हुआ है। ब्लॉग शुरू किया है पदरिया से पदरिया में। कैसा लगे आपको? हाँ भाई जान तक वो बड़ी मेहनत कर रहे थे इस रोले गोले जो घोड़ा फिरने पे ये होनी बंदे ने मेहनत लोगों को लगातार संभाल को नहीं सके कैमरा फिर से फिर सारे दोस्त सपोर्ट करो। अच्छा ने तहसील को देने या जिला सारी तहसील है तो कुछ ताकि बाकी आवाम की समझ है कि इन्होंने मेहनत दया ना है इन्होंने दिल निकालना है सारे नाजी ने सपोर्ट करें या बिग सपोर्ट की लाजमी सपोर्ट करें और